राधे राधे दोस्तों, आज करेंगे हम उस समस्या के बारे में जिसको बोलते हैं टेनिटस। ये अंदर ही हमारे कानों के अंदर ऐसा लगता है कि बाजा बज रहा है, कोई घंटी बज रही है, मतलब कानों के अंदर ही आवाज आना। ये हमारे ब्रेन को बहुत इफेक्ट करता है और कितनी परेशानी होती होगी जब हमेशा बिना बाहर के साउंड का अंदर ही हमारा कोई साउंड बज रहा है तो बहुत डिस्टर्ब हो जाता है इंसान। ये आजकल बहुत सी शिकायतें आ रही है कि ऐसे हमारे कान के अंदर कुछ बज रहा है। उसके लिए मैं एक अभ्यास लेके आई हूँ, उसको आपने डेली रूटीन में करना है तो आपको काफी रिलीफ मिलेगा। करना क्या है, अपने जो अंगूठे के बाद जो उंगली होती है उनसे अपने सांस लेना है लंबी, और उससे अपने कान को बिल्कुल बंद करना है और सांस को रोके रहना है थोड़ी देर। क्या करना क्या है, जितनी देर रोक सकते हैं फिर से करेंगे। इसको आप कम से कम 15 से 20 बार रोज डेली रूटीन में करके देखें और साथ में योगा करके देखें और अनुलोम विलोम और ओमकार का उच्चारण करके देखें तो बहुत रिलीफ मिलेगा। बहुत जल्दी आपके समस्या का समाधान हो जाएगा, बहुत जल्दी आराम आएगा। करके देखना, जरूर करना इन अभ्यासों को। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। राधे राधे।